विदाउट प्रिस्क्रिप्शन सिरप वगैरह तो लेते हैं मेडिकल से खांसी के लिए, कफिंग के लिए, बट समझ में नहीं आता सूखी खांसी या गीली खांसी है, ड्राई कफ है या वेट कफ है। दोनों में वास्ट डिफरेंस है। मेडिकल वाले ने दे दिया, हमने ले लिया, पी लिया और एंड ऑफ द डे क्या हुआ, खांसी तो ठीक ही नहीं हुई। तो ये आपको आइडेंटिफाई करना है गीली खांसी है या सूखी खांसी है, ड्राई कफ है या वेट कफ है, ये आपको आइडेंटिफाई करना है। उसके बाद ही आप कोई भी चीज़ परचेस करो, उसके बाद ये वीडियो देखने के बाद आपको समझ जाएगा कि क्या डिफरेंस होता है गीली खांसी में एंड सूखी खांसी में, ड्राई कफ में एंड वेट कफ में, और सूखी खांसी के लिए आपको क्या लेना चाहिए, गीली खांसी के लिए आपको कौन सी दवाई लेनी चाहिए। तो हम आज बात करेंगे वेट कफ के लिए। स्ट्रेट अवे अगर कफ जमा हो, कफ निकल नहीं रहा हो, बलगम एकदम जकड़ लिया है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो उन सब केसेस में आप एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड नामक कंटेंट यूज कर सकते हो, पी सकते हो, बट अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही। दोस्तों एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड वो कंटेंट है, एक म्यूकोलाइट मेडिटेशन होती है। इसमें होता क्या है दोस्तों, जो कफ हमारे छाती में जमा होता है पहले उसको ब्रेक करता है, फिर थिन करता है, और उसके बाद जो एयर पैसेजेस हैं जो ब्लॉक हुए हैं उसको ओपन करता है। यानी जो कफ है, जो बलगम है, एक तरह का चिकनाहट तरह का पदार्थ होता है, जैसा आप देख सकते हो ग्रीस वगैरह होते हैं, उस तरह का थक्के जैसा हमारे छाती में, हमारे नाक के पीछे जमा हुआ होता है। उसको पहले ब्रेक करता है, तोड़ता है, छोटे छोटे हिस्सों में करता है, फिर उसको थिन करता है, पतला करता है। पतला करने के बाद जो एयर पैसेजेस जो ब्लॉक हुए होते हैं, जो सांस लेने में दिक्कतें होती हैं, उसको क्लियर करता है। वो काम करता है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड। तो जब कभी भी आपको कफ वाली खांसी हो, यानी जकड़न हो सीने में, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, और जब कभी भी आप कफिंग कर रहे हैं, खांसी कर रहे हो, उसमें बलगम निकल रहा हो, एक तरह का स्टिकी, अब वो बलगम वाइट कलर का भी हो सकता है और डार्क येलोइश कलर का भी हो सकता है, तो उन सब केसेस में आप एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड नाम के कंटेंट की दवाई यूज कर सकते हो। इससे कफ ढीला होगा और निकलेगा। ये कफ हमेशा जब कभी भी आप सिरप पियोगे, विद इन आधे घंटे के बाद ये कंटेंट काम करता है, ये दवाई काम करती है। और आधे घंटे के बाद जब कभी भी आप खांसी करोगे तो ये कफ वगैरह आपके मुंह के रास्ते, माउथ के रास्ते बाहर आएंगे, तब आपको थूकना है बाहर, अंदर वापस नहीं लेना है। या जब आप मॉर्निंग में लैट्रिन करने जाओगे या संडास करने जाओगे, संडास के रास्ते पूरा कफ वगैरह बाहर निकलेगा। आपका जो स्टूल होगा, जो स्टूल का कलर होगा, एक तरह का स्टिकी होगा, जैसे एक तरह का चिकनाहट रहेगा उसमें, यानी आप समझ जाओगे उसमें से कफ वगैरह बाहर निकल रहा है। तो इस तरह ये एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड नामक सिरप काम करती है। हम आज बात करेंगे सिर्फ गीली खांसी के लिए, यानी कफ वाली खांसी के लिए। हम सूखी खांसी के बारे में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों पेशेंट का क्वेश्चन ये रहता है कि डॉक्टर साहब इसे हम ड्राई कफ के लिए यूज़ कर सकते हैं कि नहीं, सूखी खांसी के लिए यूज़ कर सकते हैं कि नहीं, यूज़ कर सकते हैं कि नहीं। बिल्कुल नहीं, इसे सूखी खांसी में यूज़ नहीं करना है। सूखी खांसी में अलग कंटेंट की दवाई आती है, जैसे डेक्सोमेथोर्पेन आप यूज़ कर सकते हो सूखी खांसी में, बट इससे रिलेटेड मैं नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में बात करूँगा। जब कभी भी गीला खांसी हो, कफ वगैरह जकड़न हो, जमा हो, एक तरह का ग्रीस जैसे मैंने बताया, चिकनाहट तरह का पदार्थ हो, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो और बलगम निकल नहीं रहा हो, नाक के पीछे थक्के जैसे कफ जमा हो, मुंह में हम सांस लेने निकल रहे हैं कुछ, तो ऐसे यहाँ पे आके एक तरह का जैसा जमा हुआ हो कफ वगैरह, तो उन सब केसेस में आप एम्ब्रोक्सोल कंटेंट की दवाई यूज़ कर सकते हो। एक कफिंग भी कम करेगा और जो है कफ वगैरह जो जमा है वो भी कम करेगा, खांसी भी कम करेगी। बट इसका लेने के पहले कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, वो भी जान लेना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों इसको लेने के बाद कभी कभी किसी को नोजिया, वॉमिटिंग, देन बहुत रेयरली केसेस में डायरिया हो सकता है। तो जब कभी भी ऐसे कुछ सिम्टम्स मिले, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट मिले सिरप लेने के बाद में, तो आप अपने फैमिली फिजिशियन को कंसल्ट करें, उनको बताएं मैंने ये मेडिसिन ली थी और ये लेने के बाद ये साइड इफ़ेक्ट हुआ है, तो डेफिनेटली वो कुछ इसका सोल्यूशन निकालेंगे।
देन बात कर लीजिए आप प्रेगनेंसी में, तो प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ नहीं है। हालांकि इसका कुछ रिकॉर्ड नहीं है, ले सकते हैं, बट रिस्क फ्री आपको मेडिसिन वगैरह लेनी चाहिए प्रेगनेंसी में। प्रेगनेंसी में कभी भी कुछ उटपटांग दवाइयाँ ले लेते हैं, सिरप वगैरह पी लेते हैं, तो मिस कैरेज के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। कभी कभी ब्लीडिंग शुरू हो सकती है, तो ये सब काम करना ही नहीं है। जितना हो सके उतना अवॉइड करना है। और देन टू कफिंग है, खांसी आ रही है, प्रेगनेंसी है, तो आप अपने फैमिली फिजिशियन से कंसल्ट कराएं, उनको बताएं ऐसे ऐसी दिक्कतें हैं, तो डेफिनेटली वो सोल्यूशन देंगे। देन टू अगर प्रेगनेंसी में खांसी है तो आयुर्वेदिक सिरप वगैरह अवेलेबल होती हैं, तो आप वो ले सकते हो, प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ है। देन जैसे मैंने बताया पेशेंट के क्वेश्चन, ड्राई कफ के लिए यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं यूज़ कर सकते। देन इसे आप पूरा 10 ml भर के थ्राइस अ डे, दैट इज 3 ID, सुबह दोपहर शाम यूज़ कर सकते हो अगर ज़्यादा खांसी आ रही है। देन वेट अगर 25 kg से कम है, बच्चों पेशेंट है अबाउट 12 kg, तो उसको आप सुबह शाम 5 ml दे सकते हो, 5 ml मॉर्निंग में, देन 5 ml इवनिंग में। देन अगर वेट 50 kg से ज़्यादा है तो 10 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम्स देना है उनको। देन अगर वीडियोस अच्छी लग रही है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड वीडियोस मैं आपके लिए लाता हूँ। देन अगर इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी डाउट है आपको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर देन टू रिप्लाई नहीं आता है तो मेरे अबाउट सेक्शन में मेरा फ़ोन नंबर है, वहाँ पे जाके आप मेरा फ़ोन नंबर लेके मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, ताकि डायरेक्टली हमारी व्हाट्सएप पे बात हो सके। और कुछ कंटेंट इसके साथ ऐड है, जैसे टर्बुटालिन, देन मेंथोल, ऐसा कुछ कंटेंट ऐड है, बट वो तो सेकेंडरी है। हमारा फोकस सही रहेगा एम्ब्रोक्सोल पे। जब कभी भी आप सिरप ले तो एम्ब्रोक्सोल देख ले, गीली खांसी के लिए, कफ के लिए, उसके बाद ही आप परचेस करें। अगर लेने के बाद देन टू रिलीफ नहीं होता है तो डॉक्टर की मदद ले, डॉक्टर के पास जाएं, उनको बताइए कंटेंट की दवाई मैंने यूज़ कर ली, उसको मुझे देन टू रिलीफ नहीं हो रहा है, तो डेफिनेटली जैसा मैंने बताया वो आपको सोल्यूशन देंगे। और अगर एक बार फिर वीडियोस अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। कुछ भी डाउट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया।